आगे प्रसंग आता है, गाठोली में होली प्रसंग। ललिता ने श्री कृष्ण के राधा कृष्ण के वस्त्र की गांठ बांध विवाह मनाया। सुहावना फाल्गुन का महीना आया और सभी ब्रजवासियों के मन को भाया। जहाँ देखो वहाँ सब अभी तक गुलाल रंग बिरंगे रंग घोट रहे हैं, इकट्ठे कर रहे हैं रंगों को। सखियों ने प्यारीजू से कहा, हे प्यारीजू, फाल्गुन पूर्णिमा का दिन आ रहा है। आज तक तो श्याम सुंदर अपने सखियों के संग होली खेलते थे और अपने गांव की गोपियों के संग, और आप हम सब को सखियों के संग होली खेल महल में खेलती रहती थी। यानी दोनों अलग अलग अपने अपनी ग्रुप में खेलते थे होली। अब इस बार महल में तो आपके मैया बाबा के दिखावे की होली खेलेंगे, सच्ची होली को श्याम सुंदर संग खेलेंगी ना। राधे मुस्कुराई, श्याम सुंदर में रंगना ही रंगना है और रंग पर तो दूसरा रंग चढ़ जाए, पर श्याम रंग पर दूसरा रंग नहीं चढ़ता। बोली, श्याम सुंदर के रंग में तो रंगना ही है, जिन पे श्याम रंग चढ़ जाए उस पे दूसरा रंग नहीं चढ़ सकता। सखी कहती है, राधे, परंतु उन्हें तुम हमारे कुंज तक बुलाएंगे कैसे? ललिता जी कहती, वो काम मुझ पे छोड़ दो। राधे कहते, ठीक सखी, तब तो होली के लिए तैयारी शुरू करो। यहाँ श्याम सुंदर ने मधुमंगल से कहा, सखा, तू तो मेरे मन को सदा सुख देता है, इसीलिए तेरा नाम मनसुख है। और शहद जैसे स्वभाव से मधुर है, वैसे तू है, स्वभाव से मेरा मधुर करता है, मंगल करता है, इसीलिए तेरा नाम मधुमंगल है। मैं क्या कहना चाहता हूँ तुम समझ रहे हो ना? मधुमंगल कहता है, सब समझ रहा हूँ, बताओ ये मस्तीबाजी क्यों कर रहे हो? श्री कृष्ण कहते हैं, फाल्गुन की पूर्णिमा आ रही है। आज तक तो सखा संग होली खेलते थे, अब सखियों के संग भी खेलेंगे। मधुमंगल कहते, ठीक है, तुम चिंता क्यों कर रहे हो? देखते देखते होली का दिन आ गया। सारे ब्रज में जगह जगह पे रात्रि को होली जलाई गई। सबने होलिका देवी की पूजा की। होली की पूजा में ललिता जो नंदगांव आई और जहाँ श्याम खड़े थे वहां जाकर बोली, तुम तो माखन चोर हो, छुपा माखन ढूंढ लेते थे, तो इस होली में हमारी माखन जैसी मुलायम कोमल किशोरी जी को ढूंढ के दिखाओ तो मानेंगी कि आप कुछ है। मधुमंगल कहता है, अरे सखी जा जा, श्री किशोरी जो पाताल में भी होगी तो हमारे सखा कन्हैया उसे ढूंढ कर रंग देंगे। ललिता प्रसन्न होती बरसाने गई। जहाँ श्री राधा जो होली की पूजा कर रही थी, कान में बताया, कल श्याम आपको ढूंढेंगे और होली खेलेंगे। राधा के हर्ष का पार न रहा। वो होलिका देवी से श्याम संग होली खेलने का मनोरथ ही मांग रही थी। होली के दूसरे दिन रंग उत्सव था। होली हो या दिवाली, गौचारण तो जाना पड़ता था। गौचारण न जाना यानी गायों को भूखा रखना। अपने आनंद के लिए गौ माता भूखी रहे, ये कैसे हो? और उन्हीं पर तो उनका दही, दूध, घी, माखन का कार्य था, धंधा था। प्रातःकाल होते दाऊ श्री कृष्ण ने बाबा मैया से रंग और पिचकारी मंगवाई और सखाओं ने भी बहुत सा रंग ले लिया। प्रातःकाल होते गौचारण को चले। आज कहाँ जाएंगे? तो कहा गोवर्धन चलेंगे। सभी गोपियों को अपने बालकों द्वारा पता चल गया था कि आज गोवर्धन में हमारे प्राण प्यारे होली खेलेंगे। सभी गोपियों ने भी रंग की व्यवस्था बना ली थी और घर से भागने के बहाने भी ढूंढ लिए थे। श्री कृष्ण गोवर्धन पहुंचे। सर्वप्रथम गायों को गुलाल से तिलक किया। सारी गाय हर्षित हुई, स्वामी हम पे रंग डार होली खिला रहे हैं। गाय नाचने लगी, हर्ष से आवाज करने लगी। फिर से सखाओं ने एक दूसरे को रंगना शुरू किया। श्री दामा श्री कृष्ण को रंगते हैं, श्री कृष्ण श्री दामा को करते हैं। मनसुख मधुमंगल आपस में और दाऊ कृष्ण को, इस प्रकार सब सखाओं के ऊपर रंग डालने लगे। थोड़ी देर में सबके चेहरे एक जैसे हो गए, कोई पहचाना नहीं जा रहा था। उतनी देर में बहुत सी गोपी आई और वे सब गीत गाती हुई होली खेलने लगी। और सब गीत गाती थी, मैं तो तुम संग होरी
खेलूंगी मैं तो तुम संग। कान्हा को कहने लगी मैं तो तुम संग होली खेलूंगी। कान्हा कहते हैं घर के लोग चिढ़ेंगे तो क्या करोगी? कहती है मैं तो तुम संग होली खेलूंगी, मैं तो तुम संग, मैं तो तुम संग, हाँ हाँ मैं तो तुम संग, मैं तो तुम संग होली खेलूंगी, मैं तो तुम संग। सास लड़े चाहे लड़े जिठानी, सास लड़े चाहे लड़े जिठानी, सैया के बोल सब सह लूंगी, मैं तो तुम संग, मैं तो तुम संग होली खेलूंगी, मैं तो तुम संग। ना चाहिए मोहे महल अटारी, ना चाहिए मोहे महल अटारी, टूटी झोपड़िया में रह लूंगी, मैं तो तुम संग, टूटी झोपड़िया में रह लूंगी, मैं तो तुम संग, मैं तो तुम संग होली खेलूंगी, मैं तो तुम संग। ना चाहिए मोहे लाडू पेड़ा, ना चाहिए मोहे लाडू पेड़ा, सूखी रोटी मैं खा लूंगी, मैं तो तुम संग, मैं तो तुम संग होली खेलूंगी, मैं तो तुम संग। ना चाहिए मोहे गद्दे तकिया, ना चाहिए मोहे गद्दे तकिया, टूटी खटिया में सो लूंगी, मैं तो तुम संग, मैं तो तुम संग होली खेलूंगी, मैं तो तुम संग। श्री कृष्ण और बलराम पर रंग छिड़कने लगी। ग्वालों के हाथ में पिचकारी थी। उन्होंने सखियों को श्री कृष्ण को पिचकारी मार मार कर न लाया। उसी जमे हुए रंग के समय श्री कृष्ण ने मधुमंगल से कहा, मैं श्री किशोरी जी से होली खेलने जाता हूँ। मधुमंगल ने कहा, मैं भी चलता हूँ। श्री कृष्ण कहते हैं, मित्र, किशोरी जो राजकुमारी है वो सभी के साथ होली नहीं खेलती, तुम्हें देख के तो मेरे संग भी होली नहीं खेलेगी, अतः मैं अकेला जाऊंगा, तुम यहाँ संभाल लेना। मधुमंगल ने कहा, बढ़िया, संभाल लूंगो। यहाँ श्री कृष्ण ने चलना शुरू किया। कुंजों में श्री किशोरी जी को ढूंढने लगे। वहाँ प्यारी जू ने अपने बाबा मैया के सामने महल पर सखियों के संग होली खेली। फिर बोली, हम स्नान करने जमुना की ओर जा रही है, और सब चल दी। राधे ललिता जू उसे कहने लगी, हे ललिता जू, ब्रिज वृंदावन इतना बड़ा है, प्यारे हमें कहाँ कहाँ ढूंढेंगे। ऐसा न हो कि ढूंढने में पूरा दिन चला जाए और होली का मनोरथ पूरा हो ही नहीं। ललिता कहती है, भी गोवर्धन पर गए हैं, हम भी वहीं चलती है, वहां की कुंज में छुप जाना। ऐसा कह के संग तो सब चली, पर गोवर्धन के पास एक कुंज में प्यारी जू को छुपा दिया। ललिता जो सखियों के संग राजमार्ग पर आके होली खेलने लगी। श्री कृष्ण को दूर से आते देखा, हर्षित हुई। श्री कृष्ण ललिता जू से कहने लगे, अरे बता दो ना ललिता जू, प्यारी कहाँ है? ललिता जू कहती है, यहीं कहीं होगी, ढूंढ लो। श्री कृष्ण आंखों में आंसू भर, हे प्यारी जू, आप कहाँ हो? मैं तो प्रातः काल से आपको ढूंढ रहा हूँ, क्या मेरी पुकार आप तक नहीं पहुँची? यह कहते वहाँ के कुंजों में राधे को ढूंढने लगे। श्री कृष्ण, राधा अलग थोड़ी है, दो तन एक प्राण है। राधा जी वहाँ कुंज में विकल हो गई और वो कुंज में रह नहीं पाई और दौड़कर श्याम सुंदर से आके मिली, आलिंगन दिया। सब सखी राधे श्याम की जय हो, होली के रसिया की जय हो। राधा कृष्ण होली खेलने लगे और सखियां गीत गाने लगी। होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे हो, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे, होली खेले रे, होली खेले रे, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे। मोर मुकुट मुरली मोहन के, राधे के शीश फूलन बेणी, होली खेले रे, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे। श्याम को सोहे कारी कमरिया, राधा को सोहे चुनर नीली, होली खेले रे, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे। श्याम के हाथ
कनक पिचकारी, राधे के हाथ गुलाल जोरी, होली खेले रे, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे। लाल ही लाल गुलाल लाल भय, लखियानंद विमल जोड़ी, होली खेले रे, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे, होली खेले रे श्याम संग राधा गोरी, होली खेले रे। श्री राधे खेल रही होरी, श्री राधे, श्री राधे खेल रही होरी, श्री राधे। मल रही आँख अबीर के कारण, गोरे मुख लिपटी रोरी, होली खेले रे, होली खेले रे। श्री राधे, श्री राधे खेल रही होरी, श्री राधे। चोटी झूल रही नागिन सी, कुंभलाई सूरत बोली, श्री राधे, श्री राधे खेल रही होरी, श्री राधे। प्यारे प्यारी को आनंद देने, घूमे सखियन की टोली, श्री राधे, श्री राधे खेल रही होरी, श्री राधे। हो होरी है, हो होरी है, हो होरी है। श्री राधे खेल रही होरी, श्री राधे। रमण बिहारी आए अंगना, रमण बिहारी आए अंगना, खेल रहे सबसे होली, श्री राधे, खेल रहे सबसे होली, श्री राधे, श्री राधे खेल रही होली, श्री राधे। होली के रसिया की जय, होली के रसिया की जय। तो इस प्रकार होली खेल रहे थे, चारों ओर सखिया थी, बीच में राधा कृष्ण थे। जैसे खेल रहे थे उसी तरह बैठ गए, राधा कृष्ण बीच में और चारों तरफ सखिया। ललित अर्जुन ने उन दोनों के पीछे बैठे बैठे दोनों की उत्तरियों को गांठ बांध दी, उत्तरियों को यानी चुन्नियों को। दोनों युगल को पता नहीं चला। दोनों फिर उठने गए तो उठ नहीं पाए, अलग नहीं हो पाए। सारी सखियां हंसी तो ताली बजाने लगी, कुछ सखी पुष्प डालने लगी, कुछ सखी विवाह गान गाने लगी, कुछ सखी विवाह का मंत्रोच्चारण करने लगी। राधे श्याम शर्मा रहे थे, परंतु ये शरारत उन्हें भी अच्छी लगी। दुल्हे का सेहरा सुहाना लगता है। सखिया क्या गा रही थी? दुल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हा हमारा श्याम कितना प्यारा है, दुल्हन का श्रृंगार सुहाना लगता है, दुल्हन हमारी श्यामा कितनी प्यारी है। ज्यादा मत देखो नजर लग जाएगी, ये दर्शन की शाम दोबारा आएगी, दुल्हे का श्रृंगार सुहाना लगता है, दुल्हन का श्रृंगार सुहाना लगता है। हजारों बार देखा है, हजारों बार सजते हो, मगर क्या बात है प्यारे, गजब के आज लगते हो। नित्य नूतन दर्शन तेरा भाता है, राधे का तो दिल खींच ले जाता है, दुल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का श्रृंगार सुहाना लगता है। अगर हम दूर से देखें तो राधा श्याम लगती है, अगर हम श्याम को देखें तो वे राधा लगते हैं। देखते हैं भिन्न मगर ये एक है, दिखते हैं भिन्न मगर ये एक है,
सखियों के तो प्राण श्यामा श्याम है। दुल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का सिंगार सुहाना लगता है। उछालो रंग बनवारी, दीवानी प्यारी को कर दो, जरा मुस्का कर देखो तुम, नजर के तीर मत मारो। सखियों के दिल पे निशाना लगता है, आज होली का उत्सव कितना प्यारा है। दुल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का श्रृंगार सुहाना लगता है। ऐसे विवाह राधा कृष्ण का ललिता जी ने मनाया। श्याम सखियों से कहने लगे, सखियों अब मैं चलूंगा। वहां मेरे बिना सखा बेचैन हो गए। राधे और सखी कहने लगी, पधारो श्याम। और श्याम चले गोवर्धन। गोवर्धन पर पहुंचे दाऊ ने श्याम को देखा तो कुछ न बोले, मुस्कुराने लगे। सब सखा श्याम से कहने लगे, श्याम कहाँ चले गए थे? श्री कृष्ण कहते, मनसुख ने बताया नहीं। दाऊ कहते, क्या? मनसुख कहता है कि आप किशोरी जो संग होली खेलने गए थे। श्याम कहते बुद्धू ये समझाने थोड़ी कहा था। मनसुख कहता है, ये समझाऊंगा तभी तो दोनों के बाबा मैया तक बात पहुंचेगी और विवाह होगा। राधा जी का बड़ा भैया तो यही है और तुम्हारा बड़ा भैया दाऊ भी यही है। दाऊ और श्रीदामा बगल में बैठे थे। ये सुन दोनों ने एक दूसरे को आलिंगन किया। सब सखा जय हो राधे श्याम की जय हो करने लगे। संध्या होते ही सब नंदगांव पहुंचे। माता पिता ब्रजवासी को दर्शन दे आनंदित किया। रात्रि भोजन व शयन हुआ, जहाँ ललिता जी ने राधा कृष्ण का उत्तरीय की गांठ बांध विवाह आनंद मनाया। उस स्थान का नाम गाठौली पड़ गया।